हेलो दोस्तों, आज का हमारा फोन है सैमसंग फोल्ड 7। क्विकली अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स में हमें मिलता है एक फोन, एक टाइप सी टू टाइप सी केबल और सिम इजेक्टर भी मिलता है। फोन की तरफ आते हैं तो फोन एकदम स्लिम आता है, जो कि हाथ में लेने कर देखते हैं तो यह फोन चार्ज के पिन से भी पतला है और फोल्ड करने पर 8.91 mm का दिखाई देता है। फोन के वेट की बात करें तो 259 ग्राम का मिलता है। अब इस फोन की डिस्प्ले की बात करते हैं तो हेड QXGA डिस्प्ले मिलती है। यह डिस्प्ले अमोलेड 120 Hz 8K डिस्प्ले है। इसकी बैटरी 4400 mAh और 25 वोल्ट का फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है। यह फोन 15 वोल्ट की वायरलेस चार्जिंग की सपोर्ट करता है। इसके प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर बहुत ही शानदार स्नैपड्रैगन 8 एलीट और साथ में LPDDR5X और रैम टाइप मिलता है। इसके अंतुतु स्कोर की बात करें तो 2 मिलियन के आसपास आता है। कैमरा 200 मेगापिक्सल का, मेन कैमरा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो मिलता है। इसकी फोटो कुछ इस प्रकार है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 12GB 295 की 1,74,999 है। बाकी रेंट आप वीडियो पोज करके देख ले। दोस्तों, आप वीडियो देखते हो पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो।